कैसे हैं सब लोग। तो मेरा नाम है शारिक। तो अस्सलाम वालेकुम। तो आज की वीडियो में मैंने आपको दिखाया था कि मैं ये तोता लेकर आया हूँ कल की वीडियो में, और ये टेम भी मतलब वही जब ही सोने लग गया था, जब से मैंने इनको इसके साथ रखा है ये बहुत ज़्यादा काटने लग गया है, मगर दर्द नहीं हो रहा उसके काटने का, बस काट रहा है ये। मैं रेड आइस ले रहा था एक इसकी तरह, येलो वाले की तरह, नीचे बैठी हुई है वो, मगर थी मादी, मुझे चाहिए था नर, और ये देखिए अभी ऊपर बैठा हुआ है और वो काट भी बहुत रही थी। अब देखिए कितनी बुरी तरीके से इसको चक मारने की कोशिश करेगा, मगर जब ये काटेगा इसको खुद ही अजीब सा महसूस होगा कि मैं इसको काट रहा हूँ, उसका मतलब दर्द टाइप का होगा। कि देखें अभी तो फ़िलहाल इसने नहीं काटे। जब भी वीडियो बनाता हूँ, मैं पिछली बार वीडियो बनाई पूरी वीडियो ख़राब हो गई, इसलिए ख़राब नहीं हुई कि इसने काटा नहीं, इसलिए ख़राब हो गई क्योंकि मैंने ना गलती से जैसे स्नैक वगैरह पर नहीं डालते ऐसे बना दी थी। अब ये देखें मेरा मोबाइल लग दिया, सही है। अब देखिए मैंने उसको ऐसा हाथ रखा, अगर ये काटने लगे ना तो पहले तो मुझे पता है ऐसे ऐसे करें, आप इसके ना सर पे फैलाएं जिससे थोड़ा सा थका थका भी महसूस करेगा, मगर हमें ऐसा नहीं करना, हमें इस पर हाथ फेर के इसको ऐसा महसूस कराना है। इसको हाथ से देखो, उसको हाथ दिखा दिया हमने, हाथ दिखाने के बाद ये भी देखिए खुद मारेगा। देखिए इसके मैंने पर काटे, मगर पर काटने का भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ। रुकिए मैं उसको पकड़ के लाता हूँ। कहाँ चला गया यार, कहाँ घुस जाता है। 2 मिनट गाइस वेट कर लें, मैं एडिटिंग नहीं कर पाऊँगा क्योंकि भी सैरी का टाइम हो रहा है, मैं सैरी का टाइम वीडियो रिकॉर्ड छोड़। देखिए इसने ग्रिप लगा ली यहाँ पे। अबे पिटबुल नहीं है तू। अब देखिए मैंने बोला ग्रिप लगा ली, उसने छोड़ दिया। तो भाई हाँ उसने फाइनली सीख लिया तोतों को पकड़ना, ऐसे पकड़ा, और ऐसे नहीं पकड़ते। मैंने दबाया नहीं, सिर्फ गर्दन पे 2 उंगलियाँ रखी हुई जिससे गर्दन ना घुमा पाए। देखें अबे यार ये काट रहा है, मैंने इसको नीचे उंगली पे बिठाने के लिए छोड़ा से काटा मुझे। ये देखिए मेरे को ना थोड़ा सा पिंजरे से दूर होना पड़ेगा यार, ये ग्रिप बना रहा है। 1 मिनट रुके मैं इसको पकड़ लूँ, छोड़, ग्रिप लगाएगा है यार, ये मुझे डरा रहा है। अब मैं यहाँ से वीडियो बना रहा हूँ, अब देखते जाओ उधर। अबे यार मैंने इसके ऊपर बड़े रख दिए, मुझे कैसा महसूस हो रहा है, मैंने गलती की। घर में नहीं गए, थोड़ा सा मोबाइल मेरे को लग रहा है नीचे की तरफ हो गया, तो सॉरी अगर वीडियो ख़राब हो गई। अब तो बैठी है भाई, सॉरी यार। सही है, अब परफेक्ट लग रहा है। बैठ जाओ उधर जाओ। डायमंड को मैंने इसका नाम डायमंड ही फाइनल कर दिया है, मेरे घर वालों ने बोल दिया कि डायमंड इसका नाम अच्छा है, मगर अगर आप कमेंट करें कुछ और रखूँ क्योंकि इसका नाम ब्लू भी है, इसकी वजह से मैंने इसका नाम डायमंड रखा है। अगर आप कुछ और बता दें जैसे नीलू हो गया, मतलब ये अच्छा नहीं है ना, जैसे बंटी हो गया, शेरू हो गया, ऐसे कुछ भी बता सकते हैं, जो मुझे पसंद आएगा रख दूँगा। अभी तो फिलहाल इसका नाम मैंने टेम्पररी हाँ मेरे परिवार से बोला, मैं देखता हूँ। ये देखिए इसने बहुत जोर से चक मारेगा, ये देखिए बहुत जोर से इसने चक मारेगा इस। मुझे डर लग रहा है, मुझे इसको ना फिर से एक बार टीची चपवानी पड़ेगी, इसकी बहुत आवाज़ निकल रही है। जब मैं इसको कैसे चबाऊंगा, ये देखिए काटेगा ये इसको। अब इसको महसूस हुआ कि मैंने गलत काट दिया, अब देखिए नहीं काटेगा ये। अब बैठ रहा है, ये काट ही रही है, बैठना है, ये देखिए ये बैठ रहा है यार। इसको तोते दिख रहे हैं ना, मैं कुछ इंतजाम करता हूँ, मैं शीट डालते हैं तोतों पर। तो भाई मैंने शीट तो बिछा दी है, और ये तोता ये देखिए इधर छुपा हुआ है, आजा कर भाई। अब इसको काटा नहीं, अभी इसको बहुत जोर से गाइस काटा है। और कपड़े लियो, कपड़े की सेल लग रही है 10-10 रुपये में, वैसे सारे तो ये वाले कपड़े मेरे, बाकी सारे मम्मा लोग शायद आज धुलेंगे, शायद मेरे पक्का पता नहीं, हफ्ता है ना, हाथ धुलेंगे आज। छोड़ दे यार, ये तंग कर रहा है मुझे, कसम से बहुत डर लग रहा है मुझे इससे। ये रात के जो मैंने इसके ऊपर काटे थे नहीं, इधर पड़ा आजा बाहर आजा यार, मुझे क्यों तुझसे डर लग रहा है यार। गाइस मैं कमेंट में गालियाँ नहीं देना, बस मैं कमेंट ही ऑफ कर दूँगा, देख लेना, आज कमेंट ही ऑफ कर दूँगा जब ये वीडियो। यार ये देखिए काट रहा है मुझे ये, अब आप खुद बोलेंगे बताएं मैं क्या करूँ। ये मुझे काट, ये देखिए ग्रिप बना लेते यार, इसकी बहुत टाइट है, देखिए ग्रिप बहुत टाइट है इसकी, ये देखिए मेरे पे कपड़ों में ग्रिप लगाई है इसकी। छोड़ दे भैया, ये देखिए शादी को सुबह नहीं बोलो, मैं बता रही हूँ, ग्रिप लगा ली, गुस्सा कर रही हो। अच्छा अबे यार ग्रिप नहीं लगा, सही है
बस मैं ये बता रहा था कि अभी इसको बहुत टाइम लगेगा, 1-1.5 हफ्ता लगेगा इसको फुल ट्रेन होने में। मतलब जैसे मेरे पास आए, मैं बुलाऊँ इसको मेरे पास आए, जैसे मैंने आज शीट ढक दी तब ये नहीं जाएगा। अगर ये चूजे के पिंजरे पे जाए वो बात अलग है, वैसे जाना तो नहीं चाहिए। देखिए मैं इसके पर हाथ लगा रहा हूँ, अभी देखना कैसे फूलेगा ये। नहीं फूल रहा यार, बेइज्जती नहीं करा, फूल गया मिठू। मैंने इसको कोशिश, मैंने बहुत नेट पे वीडियो देखी है जिसमें लोग टॉकिंग करवाते हैं और ये टॉकिंग करेगा, क्योंकि देखिए अभी देखिए मिठू मिठू बेटे, देखिए कैसे फोकस करेगा। मिठू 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 बेटे, मिठू मिठू मिठू। मैं चोंच हिलाने की बात नहीं कर रही, ये तो हाँप रहा है, मैं बता रहा हूँ ये फोकस करेगा। अभी देखिए इधर उधर इसका फोकस। मिठू मिठू बेटे, मिठू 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 मिठू। देखिए गर्दन टेढ़ी करके सुन रहा है। मिठू बेटे आ जाओ, डायमंड आ जाओ, डायमंड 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 आओ, डायमंड नो डायमंड। मैं उसके मैं सोच रही हूँ जबड़े चीर दूँ, कमेंट करके बताना। वैसे नहीं छीनने चाहिए बिना मिटा, और मैं चीरूँगा भी नहीं, पागल नहीं हूँ मैं। ये दाना वाना खाना छोड़ देगा। आपने जो कभी खरीदे होंगे जंगली तोते आ गए होते हैं आपके पास, तो जबड़े चीर के देते हैं, जिससे वो वहाँ तो नहीं काटते। घर आने के बाद जब दाना वाना नहीं खाते, थोड़े दिन बाद उनके जब जबड़े सही होते हैं वो काटना शुरू कर देते हैं। और अगर उनके ऐसे सर पे हाथ भी फेरे, उंगली पे भी नहीं बैठते, वो घर जाके जंगली हो जाते हैं और मतलब कुछ भी कर देते हैं और उड़ जाते हैं। नहीं वैसे पर तो काटे हुए, देखिए अभी काट रहा है मुझे। उसको पिंजरे में जाना, मैं अभी उसको कभी भी उस पिंजरे में बंद नहीं करूँगा, बीच में शीट लगा दूँगी जैसे अभी मैंने लगाई, और इसको इधर ही रखूँगा। ये मैं इसको कभी भी बंद नहीं करूँगा, और उनकी डंडी निकाल के इस पर रखूँगा, क्योंकि वो तो दीवार पे चिमड़े रहते हैं। ये है कि डंडी पे बैठता है, इसको देख के वो भी आते हैं। यार ये देखिए काट रहा बहुत तेज, मेरे को खींची, इसको चबानी पड़ेगी, चबा काट इसको काट। देखिए इसके बाद ये नहीं काट रहा, जोर नहीं लगा रहा है जैसे पहले लगा रहा था, इसी मुँह में लेकर हटा रहा है। अब इसको पता चल गया, मैं इसको उंगली देता हूँ, नाखून देता हूँ। ये देखिए अब इसको, यार मेरे को सुनने को मिल गया, मेरा अभी चबा नहीं रहा, से मुँह खोल रहा है, जबड़े चीर दूंगा बेटा। ये देखिए यार मुझे डर लग रहा है इससे, नहीं कर। और अगर आपको पकड़ने की चाहिए तो मुझसे ट्रिक ले सकते हैं, जिसको खुद नहीं आती, मजाक कर रहा हूँ, आता है, पकड़ के दिखाऊँ। यार ये तो अभी इसको अंदर घुसने की कर रहा है, यार ये बच्चों वाली हरकतें कर रहा है, बहुत प्यारा लग रहा है, बहुत। लिटरली आपने शायद देख ही लिया हो, वरना नहीं भी देखा होगा। मेरे को उसको पकड़ के, यार ये क्या लखवा होते हैं, बिल्कुल गर्दन पीछे कर लेते हैं। यार ये पिंजरे पे नहीं चढ़ना, नहीं चढ़ना पिंजरे पे, छोड़ो पिंजरा छोड़ो। अबे यार ये पिंजरे पे ग्रिप लगा कर आ गया, अभी चूजे इसको मारेगा। नहीं चूजे नहीं मारिए, सुनिए चूजे। शाबा शाबा, इधर आयो इधर आयो, शाबा। देखिए कैसे बैठ गया, कौन सी वाली उंगली पे बैठेगा, चलो इस पे बैठ जा, कूदो। तो भाई यार बहुत ज़ोर से काटा है इसने, यार ये मजाक समझ रहा है अपना कि मैं हल्के हल्के काट रहा हूँ, मगर बहुत ज़ोर से कट रहा है। जब ये नया है ना, दरअसल बाद ये अभी ये सही हो जाएगा, सेट हो जाएगा। इसको 1 हफ्ता लगेगा मुश्किल से, क्योंकि जिस तरह से मैं इसको ना, मतलब अभी सुबह उठते ही मैं इसको शुरू हो गया हूँ। तो भाई जब मैं इसको पहले पकड़ता हूँ, रुको 1 मिनट, काट अब। सो भाई मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक्स फॉर द वॉचिंग, बाय। ऐसे नहीं